वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग कैसे हैं? आज आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो अभी दोपहर का टाइम है और चीकू की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, सर्दी जुकाम खांसी से परेशान है। तो अभी हम जा रहे हैं उसके लिए कुछ दवाई लेने, जो जड़ी बूटी वाला, जैसे आप घरेलू नुस्खा वाला जो जानते हैं, उसी चीज़ का मैं जा रही हूँ लेने, कि वो अंग्रेज़ी दवा तो खाता नहीं है, इसलिए मैं उसको इसी चीज़ का सेवन करूँ तो उसका तबीयत ठीक हो जाएगा। लोग आ गए जीआईसी फील्ड में। ये जीआईसी का फील्ड है। लोग आ गए जीआईसी फील्ड में। ये जीआईसी का फील्ड है। चलो बेटा, इधर से चलो। चलो तुम्हारा दवाई ले ले यहाँ से, एकदम उधर चलिएगा। हाँ, पता करना होगा। फिलहाल अभी तो इतना ही पता है कि यहीं पे मिलता है ये चीज़, हर जगह मिलबो ना करला। इनके पकड़ ला। इसको छोड़ दीजिए, यहीं पे, यहीं रहो बेटा। यही वो पत्ता है, जल्दी मिलता नहीं है। जिस आ पास से मैं दिखा रही हूँ उसको।